सत श्री अकाल दोस्तों। होगी शुरू पानी चल चल। सत श्री अकाल दोस्तों। अज आप लगे हाँ फार्म ट्रैक 55 जिन्हों आप इंजन नू अपग्रेड किया वा। फार्म ट्रैक 60 T20 वाले पिस्टन पा के ये पंप नू मोडीफाई करवाया वा। तो विखाने तुहानू भी की ये ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस आ चलन विच पहले हाई च भी ते चौथे लोह विच भी। उधर लैट मार चौथे लोह दे विच। बैटरी बहुत ज्यादा धुआं मार रहा है।